जी जो रात को गड़े मारी हुई है शाम को बारिश हुई है उससे क्या फर्क हो कितना नुकसान देखो जहाँ जहाँ गड़े मारी हुई वो तो बहुत नुकसान हुआ उसका सरकार को सेंट्रल सरकार को मुआवजा देना चाहिए क्योंकि ये अब वोटा के दिन है ये इलेक्शन के दिन में भी किसी से किसान की नहीं सुनी गई तो फिर कब सुनाइए देखो किसान धरना लगा के बैठे हैं वहाँ पर भी उसकी कोई सुनवाई नहीं हो रही अब इलेक्शन के दिन है जहाँ पर इतना नुकसान हो रहा है अब देखो पहली जो बारिश हुई उससे देखो दाना बिल्कुल भी एक भी दाना नहीं है देखो आपके सामने मैं मसलता हूँ कुछ नहीं निकलेगा चिट्ठी में तो ऐसा जो नुकसान होता है जिमीदार को किसी गल की कोई बुरवाई नहीं होती किसान का कर्जा जब सिर होता है सिर्फ इसी वजह से होता है जब फसल मर जाता है उसके बाद में कोई कर्जा मोड़ा नहीं जाता है और भी आगे और, और भी कितने खेत हैं आपके जितनी जिसकी फसल जो खराब हुई है कौन सी फसल है देखो गेहूं की फसल है इसमें बिल्कुल तैयार बैठी और जहाँ पर गड़ेमारी हुई है वहाँ पर कुछ भी नहीं बचा सब दाना गिर गया जो पहली बारिश हुई थी और अंधेरी आया उसमें जो दाना आपको दिखाई रहे हैं ये बिल्कुल भी एक भी दाना नहीं इसमें पड़ा सब खाली है कितनी फसल खराब हुई है देखो दस एकड़ थे हमारे तो दस एकड़ थे बाकी जो किसान है उसकी तो सबकी सबकी है ना जितना भी गेहूं है उसका नुकसान काफी ज्यादा हुआ है कितना टोटल नुकसान हो गया देखो पच्चीस तीस परसेंट तो आराम से हुआ आराम से जी तो सरकार को क्या कहना चाहते हैं? हम तो ये कहना चाहते हैं कि सेंट्रल सरकार को देखो अब इलेक्शन है जी इलेक्शन के दिन में भी नई किसान की सुनेंगे और किसान कहाँ जाएगा क्या करेगा इसीलिए तो धरना लगा के बैठे हैं कि देखो किसान के जो सिर पे कर्जा हुआ वो इसी वजह से हुआ जो इसका नुकसान हो जाता है उसका कोई मुआवजा नहीं मिलता देखो जी फसल तो पहले भी गिर चुकी थी पूरी तरह से बिछी हुई है आप देख रहे हैं तो जो रात में गड़े मारी हुई है ना उससे भी जो पक्की फसल पे गड़े मारी होती है तो उससे बहुत ज्यादा नुकसान होता है क्योंकि तो जो दाना पक्का हुआ आता है वो जल्दी गिर जाता है हरी कन में इतना नुकसान नहीं होता है लेकिन जो पहले ही गिर गई है उसके ऊपर गड़े मारी हो गई है तो उससे तो तरीबन पच्चीस तीस परसेंट तो नुकसान हो गया जी आपके कितने खेत है मेरे पच्चीस का। तो से तीस के एकड़ है कनक जिसमे से देख लो हम आप ही चौथा हिस्सा उसमें नुकसान हो गया है तो उसी हिसाब से हमारे जो छह सात किला तो समझ लो बीच में से निकल जाएगा कितना का नुकसान जो हुआ है नुकसान 25 से 30 परसेंट हो गया है और जो अगर चालीस हजार की निकलनी थी कानक का, तो चौथा हिसाब में दस हजार किले का तो नुकसान हो ही गया ना एक एक के हिसाब से तो एक खेत पर कितनी लागत आ जाती है फसल की लागत तो जी ऐसे है कि दवाई जो छिड़काव करना होता है कोई तेले का होता है कोई सुंडी का हो जाता है या जो भी अपने खरपतवार का करना होता है वो बहुत महंगी हो रही है दवाई साल दर साल बहुत बढ़ रहा है उस हिसाब से दस से पंद्रह हजार एकड़ का तो खर्चा ही हुआ होता है तो बाकी जो किसी ने ठेके पे मामले पर फसल खे खेत लिए होते हैं वो तो उस हिसाब से तो जो कन है वो तो बराबर ही हो जाएगा जी खर्चा निकाल के जो बचना था वो गड़े मारी से चला गया तो बचत का तो कोई मसला औखा ही लगता है जी सरकार से क्या कहना चाहते हैं सरकार से तो हम कह सकते हैं भी चलो जो जिमीदार है उसकी मदद करनी चाहिए ते, लेकिन सरकार तो कोई सुनी ही नहीं रही है सरकार तो किसानों को देखो आपने ओ, देखा ही है कि बॉर्डर पर ही रोक दिया है मुआवजा तो बाद की बात है वो तो जहां जाना है वहां भी नहीं जाने दिया उनको ठीक है नहीं तो उसका जो वही बैठे हुए है ठीक है उसको वहां जाने देना चाहिए दिल्ली में उसकी बात उनसे करके उनका जो हल है उसको निकालना चाहिए ਗੜੇ ਮਾਰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਸੀ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਰਾਤ ਇਧਰ ਆਪਣੇ ਕੁਝ ਏਰੀਆ ਚ ਠੀਕ ਆ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਪੈ ਗਿਆ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈ ਗਿਆ ਕੋਈ 20 ਤੋਂ 25% ਜਿਹੜੀ ਕਣਕ ਆ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੱਕੀ ਸੀ ਉਹ ਝੜ ਗਈ ਐ ਜਿਹੜਾ ਆਮ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਠੀਕ ਆ ਕੋਈ ਛਿੱਟੇ ਕਾਲੇ ਵੀ ਪੜ ਗਏ ਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਥੋੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਦਾ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਬੋਲਦੀ ਐ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮਾਊਜਿਆ ਵੀ ਦੇਾਂਗੇ ਉਹ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ 2-3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕੋਈ ਮਾਊਜਿਆ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੇਤਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜੇ ਰੱਬ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਕਿਰੂਪੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚਾਹੀਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦੇਣ ਜਿਹੜੇ ਜੱਟ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਆ ਵਿਚਾਰੇ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਆਪਣਾ ਹੀਲਾ-ਪਰੀਲਾ ਕਰਕੇ ਗਾਂਹ ਦੀ ਫਸਲ ਬੀਜ ਸਕਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰਦੇ ਕਿੰਨੀ ਫਸਲ ਖਰਾਬ ਹੋ ਚੁਗੀ ਫਸਲ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜੇ ਕਣਕਲਾ ਹੋ ਤਾਂ 25 ਤੋਂ 30% ਕਣਕ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਕਿਤਨਾ ਕੁ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਐ ਜਿਹੜਾ ਜਣੇ ਜੇਸਥਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿੱਥੇ ਗੜੇ ਮਾਰ ਪੈ ਗਈ ਆ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਆ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਘਾਟਾ ਕੱਟ ਜਿੱਦ ਉਹ ਠੀਕ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਤੋਂ ਇਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪੇਸ ਗਈ ਆਪਣੇ ਮੱਕੀ ਉੱਤੇ ਪਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੋ ਕਣਕਦੋਂ ਵੀ ਸੀਗੀ ਪਰ ਉਹ ਕਣਕ ਨੂੰ ਐਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਮੱਕੀ ਤੇ ਨਾ ਪੈ ਗਈ ਸੀ ਉਹ ਮੱਕੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਮੱਕੀ ਹਜੇ ਤੱਕ ਥੋੜੀ ਜੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੀ ਆ ਹਿਲ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਦੋ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਉੱਤੇ ਪੈ ਗਿਆ ਮੀਂਹ ਉਹਦਣੀ ਇੱਕ ਗਲੇ ਮਾਰੀ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕੂਂਬੜਾ ਸੀਗੇ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਉਹ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਟੁੱਟ ਕੇ ਦਵਾਰਾ ਫੁੱਟੀਆਂ ਪਰ ਉਹ ਗੱਲ ਉਹਨੀ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਅਰ ਦੇਖੋਗੇ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਜੇ ਕਿਤੇ ਥੋੜਾ ਬੋਧ ਉੱਚੇ ਮੁੜੇਗਾ ਹੁਣ ਬਾਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਛੋਣਾ ਸਾਡਾ ਲੇਟ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ